ये तीन सबसे फास्टेस्ट बाइक बताऊंगा जिसे आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा, और आखिरी वाला देख के तो आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। वीडियो शुरू करने से पहले तुम एक बॉय हो तो वीडियो को लाइक करो, और तुम एक गर्ल हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर तुमने कुछ भी नहीं किया तो समझ जाऊंगा तुम कुछ और ही हो, तो इसलिए जल्दी करो। नंबर 3, ये देखो भाई, ये बाइक तो कोई भी चला सकता है, बच्चा भी आराम से चला सकता है। लेकिन अगर ये गाड़ी लेके आप रोड पे निकल गए तो रोल्स रॉयल भी देख के शर्मा जाए और साइड हट जाएगा भाई। नंबर 2, ये देखो भाई, फ्यूचरिस्टिक बाइक जो फ्यूचर से एकदम भरपूर है। अगर ये लेके आप रोड पे निकल जाओ ना तो आपका रोला जम जाएगा भाई। नंबर 1, ये फ्यूचरिस्टिक बाइक। आपका वाइफ तो बात मानता नहीं है, लेकिन ये हर बात मानेगा। इधर बोलोगे तो इधर जाएगा, पीछे बोलोगे तो पीछे जाएगा। तीनों बाइक में से आपको कौन सा बाइक पसंद आया, कमेंट में जरूर बताना।